देखिए, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम में आप अगर कोई वीडियो अपना खुद का बनाते हैं, रील्स या अगर कोई वीडियो आप देखते हैं, तो उसमें साउंड नहीं आ रही होगी, मतलब साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर काम नहीं कर रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर पाएँगे? तो गाइस सबसे पहले आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ऑन करेंगे। तो सॉरी गाइस, पहले सबसे पहले आपको आप अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करेंगे और ओपन करने के साथ ही यहाँ पे सर्च करेंगे इंस्टाग्राम। तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं और सर्च करने के साथ इसे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब क्या करना है कि आप अपने फ़ोन का अपडेट यहाँ पे चेक कर लेंगे, ये यहाँ पे आपका अपडेट है या नहीं है। अगर अपडेट नहीं है तो आप सिंपली इसे अपडेट करके ओपन करेंगे, ये आपका एरर फिक्स हो जाएगा, इससे आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ऑन करेंगे, जो कि सेकंड मेथड के लिए है। तो यहाँ पे हम अपने फ़ोन के सेटिंग्स ऑन करते हैं और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने के साथ ही यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, तो आप इस पे कर देंगे क्लिक। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेकंड मेथड में आप अपने फ़ोन का अपडेट चेक कर लेंगे कि आपका फ़ोन अपडेट है या नहीं है। अगर अपडेट नहीं है तो आप सिंपली इसे डाउनलोड करके अपडेट कर लेंगे, इससे आपका ये एरर फिक्स हो जाएगा। अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो आप थर्ड मेथड के लिए यहाँ पे आप अपने फ़ोन के एडिशनल सेटिंग्स में चलेंगे और यहाँ पे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा नीचे में बैकअप एंड रिसेंट का। हो सकता है कि आप में सिर्फ डायरेक्ट सेटिंग्स में ही देखने को मिल जाए, तो आपके जहाँ पे भी होगा आप इस पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे इरेज ऑल डाटा फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पे हम आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं करवाने वाले हैं, यहाँ से आपका कोई भी डाटा लॉस नहीं होने वाला है। तो आप यहाँ पे अब देख पाएँगे कि सिर्फ रीसेट वाईफ़ाई, ब्लूटूथ एंड मोबाइल नेटवर्क ही है, तो यहाँ से आपका सिर्फ ये रीसेट होगा। तो आप इस पे रीसेट करने के लिए क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको हो सकता है कि आपके फ़ोन का पासवर्ड माँगा जाए, तो आप अपने फ़ोन का पासवर्ड दे देंगे। उसके बाद ये आपका रीसेट होने के बाद ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा।